हेलो फ्रेंड्स, मिनिएचर व्हीकल इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एक ऑटोमेटिक पेंटोग्राफ कैसे बनाते हैं ये सीखने वाले हैं। तो चलिए ये वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। पेंटोग्राफ का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, जो ओवरहेड वायर के साथ टच होता है, उसके लिए हमें एक इस तरह का रोड चाहिए। इसको यहाँ से और यहाँ से हमें मोड़ना है थोड़ा सा। उसके बाद इस तरह का जो वायर होता है एल्युमिनियम का, देखिए इसको चाहिए जो नीचे के सपोर्ट होते हैं इसके, वो बनाने के लिए इसका सपोर्ट बना लेते हैं नीचे के। देखिए दोस्तों, इस तरह से दूसरी तरफ भी वैसा ही बनाएंगे। देखिए और इसको सुपर ग्लू की मदद से इसको इस तरह से चिपका देंगे यहाँ पे, ये दोनों को। तो वो चिपका देते हैं। देखिए दोस्तों, इसको चिपका दिया गया है सुपर ग्लू की मदद से, पर ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं बना है, इसीलिए यहाँ पर हमें थोड़ा धागा से लपेट देना है और उसके ऊपर थोड़ा सुपर ग्लू डाल देने से ये बहुत स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। तो कर लेते हैं। देखिए इसी तरह से दूसरी तरफ भी धागा को लपेट देंगे और उसके ऊपर सुपर ग्लू लगा देंगे। तो ये बिल्कुल चिपक जाएगा और खुलेगा नहीं। बिल्कुल हार्ड बन गया है। ये देखिए इस तरह से बन गया है। अब बीच वाला एक जो सपोर्ट होता है उसको भी बनाएंगे। यही रोड को काट के तो उसको बना लेते हैं। देखिए ये जो शाफ्ट है उसको भी मैंने इसी तरह से लगा दिया है। उसके बाद जो नीचे वाला जो उसका पोर्शन होता है वो बनाएंगे। तो नीचे वाला जो हिस्सा बनाने के लिए यूज एंड थ्रो पेन का जो प्लास्टिक होता है उसको थोड़ा इस माप से काट देंगे, उसके नीचे वाले हिस्से में लगाएंगे। उसको लगाने के लिए यहाँ पर एक तार को घुसाना पड़ेगा। देखिए इसको मैंने गरम करके इस तरह से घुसाया है। इसके जो फ्लेक्सिबल बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक स्प्रिंग मैकेनिज्म का लगाना पड़ेगा। तो वो कैसे बनाते हैं देखिए। पेपर से बनाना है और उसको स्टील से काट लेना है। इसका मैं डिजाइन में डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, आप यहाँ पे देख के बना सकते हैं। तो उसके चारों ओर इस तरह से छेद बनाने हैं और उसको इस तरह से मोड़ देना है, जिससे कि नीचे वाला स्टैंड बन जाएगा।
देखिए फ्रेंड्स, ये बन चुका है, तो सारा काम कंप्लीट हो चुका है। बस जो ये जो टच होने वाला है ओवरहेड वर्क है, इसके ऊपर एक एल्युमिनियम का कोटिंग करना पड़ेगा। तो एल्युमिनियम की कोटिंग करने के लिए एक एल्युमिनियम का टुकड़ा, जो कि एक मेडिसिन का जो होल होता है उसी का टुकड़ा है, ये मैंने इसको काट लिया है, उसको यहाँ पर चिपका देंगे। देखिए फ्रेंड, इसको इस तरह से मोड़ देना है, इस तरह से ये नेट के ऊपर अच्छे से चिपक सकता है। तो इसको यहाँ पर चिपका देते हैं। चिपक गया है। उसके बाद वायरिंग के लिए इस तरह से एक तार लेना है, उसको यहाँ पर लपेट देना है अच्छी तरह से। चाहे तो इसको ऊपर सोल्डरिंग कर सकते हैं। और ये तार ट्रेन के अंदर चला जाएगा। ये हमारा वाप 7 इंजन जो पिछले वीडियो में बनाया था, उसका ऊपर वाला भाग है, उसी के ऊपर ये पेंटोग्राफ को फिट करेंगे। ये जो तार है उसको इस छेद से निकाल देंगे, तो कि ट्रेन के अंदर जाएगा, और इसको चिपका देंगे। ये देखिए, ये इसके टॉप के हिस्से में चिपका दिया हूँ मैंने। अब इसको होल्ड करके जो यहाँ पर एक लॉक लगेगा वो बनाते हैं। इसका लॉक बनाने के लिए यहाँ पर एक हुक लगाएंगे। देखिए, इसका लॉक बन गया है। यहाँ पर एक थोड़ा ग्लू लगा देते हैं, बन गया। तो इसको ट्रेन में लगाकर चेक कर लेते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों, टेस्ट करके देख लेते हैं।